Hi, very good morning to all of you. Myself Sumegha, and we are live on LifeSite Visit channel. Now, Krisumi is India's first Indo-Japanese joint venture, where Krishna Groups are from India and Sumitomo Corporation is from Japan. Both the corporates are trying to create a luxury lifestyle out of 5.44 acres of land bank. Now, the complete land bank which company has is 65 acres. And we are standing in Sector 36A, near to Dwarka Expressway. We are just 1.8 kilometers away from NH8 and we are 1.3 kilometers from Dwarka Expressway. Now I'll be taking you towards our sales lounge. Now here, interiors and architecture is done by Nikin Seki firm. They are from Japan. They are ranked number one in Japan and they are ranked number two across the globe. In fact, the name behind Tokyo Skytree, which is known as second tallest structure after Burj Khalifa, there also interiors and architecture was done by the same firm. Till now, they have completed 25,000 projects across the globe. In fact, our sales gallery is also designed by Nikin Seki firm. And this is, I can say, this is one of the India's luxury sales gallery. Company has spent it somewhere around 32 crores in entire sales lounge. Let's move towards our sales gallery. We are very simple, we are very sophisticated. Let's move. So ये हमारा main entrance lobby of our sales gallery. Now this is 31 feet tall triple heighted lobby. This is exact replica जिस तरीके से आपके ताज सी के main entrance lobby लगेंगे. So you can see we have used lot of wooden interiors and metal fixtures, big stones. Now I'll be taking you further to lift lobby region, please. जो USP है कि हम आपको 36,000 स्क्वायर फीट का क्लब हाउस देते हैं, जो कि एक्सक्लूसिवली 433 अपार्टमेंट्स के लिए दिया जाता है. इस प्रोजेक्ट में तीन टार हैं. टार ए इज़ ऑन 24 फ्लोर्स, टार बी इज़ ऑन 27 फ्लोर्स एंड टार सी इज़ ऑन 34 फ्लोर्स. नाउ दिस इज़ एग्जैक्टली हाउ योर लिफ्ट लॉबी रीजन गोना लुक लाइक. नाउ एवरी टार कम्स विद 7 एलिवेटर्स. आउट ऑफ 7, 4 आर योर पैसेंजर हाई स्पीड एलिवेटर्स विच विल बी टेकिंग यू फ्रॉम ग्राउंड टू टॉप. After that, we have two shuttle elevators which will be taking you from parking, that means basement to ground level. The last one is for your support staff, which is again operational from ground to top. Now we'll proceed towards here. The speed of the lift will be 3 meter per second and approximately waiting time is from 35 seconds to 35 seconds, where the brands what we are using for elevators are Mitsubishi or equivalent Japanese brand. So you can just give them a look how it will be. We have created a mock elevator. Best part, all your lobbies are completely air conditioned right from ground to top. This is how your lift lobby elevator is going to look like. अब यहाँ हम आपको तीन तरीके के अपार्टमेंट साइजेस ऑफर करते हैं. इट स्टार्ट्स फ्रॉम टू बेडरूम स्टार्ट होते हैं 1400 स्क्वायर फीट से, थ्री बेडरूम स्टार्ट होते हैं 1900 स्क्वायर फीट से, थ्री प्लस एस स्टार्ट होते हैं 2500 स्क्वायर फीट से. यहाँ आप देख रहे हैं थ्री रिप्रेजेंट करते हैं आपके बेडरूम नंबर इस चार्ट पे. LD के स्टैंड्स आर लिविंग डाइनिंग किचन. एज इन इंडिया हम लोग यूज़ करते हैं BHK, बट जहाँ से यूज़ करते हैं LD के. ST रिप्रेजेंट करते हैं क्रिसुमी सेलेक्ट ऑप्शन, जिसका मतलब है हम एज पर योर चॉइसेस वी आर गिविंग यू सम ऑप्शंस. नाउ वेरी फर्स्ट ऑप्शन व्हाट वी ऑफर यू इज़ योर S रूम, सर्वेंट स्टोर स्टडी. सो हेयर एस एज इन आइदर आप स्टडी रूम ले सकते हैं, स्टोर रूम ले सकते हैं या फिर आप सर्वेंट रूम ले सकते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट हमारे पास यहाँ पे कुछ और चॉइसेस हैं. कलर स्कीम में भी आपके पास चॉइस है. जितने भी इवन नंबर के फ्लोर हैं अपार्टमेंट उसमें सारे ग्रे रहेंगे, इकी ग्रे. जितने भी ऑड नंबर के फ्लोर हैं अपार्टमेंट उसमें सारे बेज कलर के रहते हैं, जेन बेज. फर्दर ये एक प्री डिफाइंड इन्वेंट्री सिस्टम सेटअप है जहाँ पर हमने कॉम्बिनेशन क्रिएट कर रखे हैं. सो फॉर एग्जाम्पल
आपके किचन में भी ऑप्शन है, आइदर आप ओपन किचन चूज़ कर सकते हैं या क्लोज किचन चूज़ कर सकते हैं। बेडरूम में भी आपके पास चॉइसेस दिए गए हैं। 3LDK+S में पहले बेडरूम को आप या तो बेडरूम ले सकते हैं या टीवी लाउंज ले सकते हैं। एस में भी आपके पास एज ए सेट तीन कैटेगरीज आ जाती है, सर्वेंट, स्टोर, स्टडी के। एंड दिस इज आर द लार्जेस्ट साइज व्हाट वी गोना लुक नाउ, 2528 स्क्वायर फीट इसका सेलेबल एरिया आ जाता है। यहाँ पे आपका जो मेन डोर है ये विनियर वुड से बना है जो कि विदस्टैंड करता है फायर अप टू 2 hours एज पर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स। एंटायर अपार्टमेंट कम्स अलॉन्ग विद वुडन फ्लोरिंग फॉर लिविंग एंड डाइनिंग। वी आर गिविंग यू वुडन इंजीनियर फ्लोरिंग फॉर ऑल योर बेडरूम्स, लेमिनेटेड वुडन फ्लोरिंग इज बीन यूज्ड। अपार्ट फ्रॉम दैट, जो आप पैनलिंग देख रहे हैं यहाँ पे, बिकॉज जैप्स हैज डन इंटीरियर्स एंड आर्किटेक्चर एंड यू नो जापनीज बिलीव इन कॉम्पैक्ट लिविंग, सो आप यहाँ देखेंगे काफ़ी पैनलिंग का काम किया गया है। मोस्टली आपका पैनलिंग का काम इसलिए किया गया ताकि एक अपार्टमेंट को कॉम्पैक्ट लिविंग का लुक क्रिएट दिया जाए। नाउ यू विल बी गेटिंग अ वाइट कलर एमएलजी एक्रेलिक पेंट ऑल ओवर द वॉल्स। योर अपार्टमेंट कम्स अलॉन्ग विद डाइकिन वीआरवी डक्टिंग एसी फॉर लिविंग इन डाइनिंग एंड ऑल योर बेडरूम्स आर इक्विप्ड विद वॉल माउंटेड एसी यूनिट्स। ऑल द एसीज आर कनेक्टेड बाय अ सिंगल कंप्रेसर व्हिच वी हैव प्लेस्ड इन यूटिलिटी बालकनी एंड ब्रांड्स विल बी डाइकिन और इक्विवेलेंट जापानीज ब्रांड। I'll be taking you towards balcony. That is the best attribute of our project because we follow a straight line architecture. So friends, this is our straight line architecture ki wajah se aapko ek lambi balcony milti hai, 56 feet long to the length of the apartment. Aapko easy access milta hai sare bedroom aur aapke living dining se bhi. Best part sirf aap attributes ko face karte hain, kisi aur apartment ko face nahi karte. For example, lush green view, pool view or landscaping. Apart from that, your balcony comes along with stainless steel railings. It comes along with double layer toughened glasses, anti-skid tiles. In fact, aapke sare sliders ke frames, sare ke sare ye aluminium ke hain. These are not of UPVC. Apart from that, aapke jo glasses hain, this is system glazed high performance glasses, jo ki partially soundproof hain and heat resistant rahenge. I'll be taking you to bedroom number one. सो फ्रेंड्स, ये हमारा फर्स्ट बेडरूम है जहाँ हमारे पास चॉइस है 3LDK+S में, या आप इसे बेडरूम ले लें या आप इसे टीवी लाउंज ले लें। फॉर एग्जांपल, अगर आप इसे बेडरूम लेते हैं सो बेडरूम के लिए इस एरिया में डोर दे दिया जाएगा एंड पूरे इस एरिया में आपको वॉल दे दिया जाएगा। अगर आप इसे टीवी लाउंज लेते हैं सो ये इंटायर स्पेस ओपन रहता है, स्लाइडर्स आपके इंक्लूडेड नहीं है, सारे एक्सक्लूडेड रहेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट, बेडरूम का जो साइज़ है वो आप देखेंगे 11x12 का है, बट बिकॉज एज अ सेट वी हैव यूज लॉट ऑफ वुडन इंटीरियर्स, इंटीरियर्स की वजह से आपको ये थोड़ा सा रूम कॉम्पैक्ट लगता है। आपका जो एग्जैक्ट वॉल है ये यहाँ से स्टार्ट है, ये वॉल पीछे से स्टार्ट है एंड ये यहाँ एंड करता है। सो ये सारा अगेन आपका पैनलिंग वर्क आ जाता है। सो द रूम साइज कम्स टू 11x12 विच इज़ देयर इन योर बैचलर अपार्टमेंट। किचन, एज अ सेट वी हैव टू ऑप्शंस इन किचन ऑल्सो। किचन अगर आप ओपन लेंगे तो आपको इसी तरीके से किचन मिलेंगे, अगर आप क्लोज किचन लेना चाहते हैं तो इस तरफ पे वॉल आ जाता है एंड इस एरिया में आपके डोर आ जाते हैं। किचन हम आपको ग्रेनाइट काउंटरटॉप लेदर फिनिश करके देंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट, आपको कंप्लीट मॉड्यूलर किचन करके देंगे जिसमें अपर कैबिनेट्स और लोअर कैबिनेट्स रहेंगे। कैबिनेट्स सारे आपके सॉफ्ट टच हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट, चिमनी, हॉब, सिंक एक स्टैंडर्ड चीज़ है, जो इसमें नहीं इंक्लूडेड है वो है आपके डिशवॉशर, वाइट गुड्स एंड रेफ्रिजरेटर। ये आपके फुली फर्निश्ड अपार्टमेंट्स में इंक्लूडेड रहते हैं। नाउ वी गो टूवर्ड्स यूटिलिटी बालकनी। इस बालकनी में आप देखेंगे वीआरवी कंप्रेसर इस एरिया में पीछे रखा गया है जिससे आपके सारे के सारे एसीज रन करेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट, यहाँ से आप दूसरे अपार्टमेंट की यूटिलिटी बालकनी को फेस करेंगे जो कि काफ़ी दूरी पे रहेगी। ये रीजन सारा का सारा ओपन रहता है स्काई पे, प्रॉपर लाइट एंड वेंटिलेशन रहेगा अपार्टमेंट में। एरिया टू कीप योर वॉशिंग मशीन इज राइट ओवर हियर। वी हैव गिवन अ वेट पॉइंट्स। ये आपके एस रूम हैं। अगर आप एस रूम में सर्वेंट रूम लेना चाहते हैं, सर्वेंट्स का आना जाना आपके अपार्टमेंट में किचन से रहेगा। सो नाउ नेक्स्ट इज योर एस रूम। ये आपके एस रूम है। अगर आप इसमें स्टडी लेते हैं तो स्टडी एग्जैक्टली इसी तरीके से लगेंगे, एक्सक्लूडिंग स्टोरेज बॉक्सेस। ये एरिया ओपन रहेगा अलॉन्ग विद वुडन फ्लोरिंग एंड एसीज इंस्टॉल्ड। इफ यू सेलेक्ट दिस एज अ स्टोर रूम, सो देयर विल बी डोर ओवर हियर फॉर स्टोर, वॉल एंड अनदर डोर राइट ओवर हियर। थर्ड ऑप्शन, इफ यू सेलेक्ट दिस एज अ सर्वेंट रूम, दिस विल बी ब्लॉक्ड बाय अ वॉल, दिस विल बी वॉशरूम फॉर सर्वेंट्स एंड सर्वेंट्स का आना जाना बाहर यूटिलिटी बालकनी से रहेगा।
Next is kids room. जिस तरीके से आपका पहला बेडरूम साइज 11x12 है, इस बेडरूम का साइज भी आपका 11x12 आता है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे पैनलिंग है, सॉफ्ट कुशनिंग है, कर्टन्स हैं, ये सब चीज़ें आपके सेलेबल के पार्ट नहीं रहते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट इस बेडरूम में भी आपको लेमिनेटेड वुडन फ्लोरिंग मिलती है, ईजी एक्सेस रहता है आपके किड्स के लिए टू यूज़ बालकनी विद अटैच वॉशरूम। नाउ वॉशरूम में आपके टोटो एंड ग्रोहर की सीपी फिटिंग फिक्स्चर्स एंड चाइना वेयर्स हम लोगों ने यूज़ किए हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट यू विल बी गेटिंग अ लुकिंग मिरर, टाइल वर्क टू द लेंथ ऑफ द सीलिंग। फ्लोरिंग पे आपको एंटीस्किड टाइल्स मिलेंगी। जो चीज़ें नहीं रहेंगी आपके वॉशरूम में, एड ऑन पैकेजेस में देंगे आपको कंपनी, वो है आपके ग्लास क्यूबिकल्स एंड स्टोरेज बॉक्सेस। I'll be taking you further to master bedroom. मास्टर बेडरूम में जाने से पहले हमारा एक कॉमन वॉशरूम आ जाता है। बिफोर टेकिंग यू टू मास्टर बेडरूम, लेट मी जस्ट गिव यू ब्रीफ अबाउट कॉमन वॉशरूम। नाउ बेस्ट पार्ट हाउ दे हैव डिजाइंड कॉमन वॉशरूम एंड अ मास्टर बेडरूम वॉशरूम इज दैट आपके जितने भी कमोड्स हैं वो डोर के पीछे रहेंगे, बिकॉज इट डजंट गिव यू शैबी लुक वंस यू एंटर इनसाइड। अपार्ट फ्रॉम दैट एवरी डोर रबर सील इज इंटैक्ट ओवर हियर, बिकॉज ऑफ जापानीज एटिकेट्स योर डोर्स आर ऑल्सो पार्शली साउंड प्रूफ। I'll be taking towards master bedroom. मास्टर बेडरूम के साइज़ आपके लगभग 12.5x15 के साइज़ आ जाते हैं। यहाँ पे आपको स्पेस मिलता है वार्डरोब के लिए, ये कैविटी आपके पास रहेगी वार्डरोब्स आपके एड ऑन पैकेजेस में। अगर आप दूसरे और वार्डरोब्स लेना चाहते हैं सो बाकी के दो स्पेसेस आपके यहाँ जाते हैं। 100mm के पैनलिंग यहाँ से, वहाँ से और बेड के पीछे से निकाल दिए जाएंगे, तो ये कमरा थोड़ा और बड़ा हो जाएगा साइज़ में। दो वार्डरोब का स्पेस आपका यहाँ आ जाता है एंड एज अ सेट थर्ड वार्डरोब की कैविटी आपकी यहाँ आती है विद अटैच वॉशरूम। एज आई एक्सप्लेन्ड यू अर्लियर, एज आई सेड अर्लियर, इट कम्स अलॉन्ग विद सीपी फिटिंग फिक्स्चर्स एंड चाइना वेयर्स फ्रॉम टोटो एंड ग्रोहा। एज आई सेड एवरीथिंग विल रिमेन एज इट इज़ एक्सेप्ट योर स्टोरेज बॉक्सेज एंड योर ग्लास क्यूबिकल्स, दीज आर ऑन एड ऑन पैकेजेस। I'll be taking you towards a location model. So, ये हम location model पे आ गए। Location model से मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहूँगी। पहले जिस तरीके से मैंने आपको explain किया था कि हमारे पास दो color choices आते हैं, आईकी ग्रे बेसिकली एक स्टाइलिश और चिक कलर है विच इज़ अ न्यूट्रल ग्रे, एंड उसके बाद दूसरा कलर आ जाता है हमारा जेन बेज। सो जितने भी ऑड नंबर के फ्लोर हैं मोस्टली उनमें अपार्टमेंट्स आपके जेन बेज कलर के रहेंगे विच इज़ वेरी नेचुरल एंड ब्राइट। कमिंग बैक टू लोकेशन, Now where the green laser is, this complete land bank belongs to Krishna's and Sumitomo's, which is 65 acres of land bank. Now where the blue light is today, this is 5.44 acres of land bank for Krasumi Waterfall Residences. This is where we are standing right now, this is our sales lounge. Rest 60 acres of land bank is a future development where we're going to come up with 5-star hotels, education center, hospitals, premium offices and service apartments. Entire sector is sector 36A of Gurgaon where we are standing right now. Now in fact FSI for high rise development is already taken by Krasumi. So who's going to come up in this region? This will be our low rise development. In front of our project, we have 220 acres of green belt, which is proposed by government to be public golf course. Behind the project, it's 1100 acres of land bank, which is proposed by HSIIDC, that will be our international conventional center. Proposed land for ISBT and metro terminals are right over here. That's a commercial belt for N3M. That's a commercial for Elan. That's a sector 88, which is proposed to be third largest commercial sector of Gurgaon. That's a multi-utility corridor which further connects you to Kundli Manesar Palwal Highway. Now we are banked on CPR 90 meter wide road. Now CPR is basically Central Peripheral Road and ye ek India ka smallest highway hai jiska ek end connect karta hai aapke NH8 ko, iska dusra end connect karta hai Dwarka Expressway ko. As I said, we are 1.8 kilometers away from NH8 and we are somewhere around 1.3 kilometers approx from Dwarka Expressway.
That's your Cloverleaf Junction, which is under construction by L&T. That's your SPR, which is Southern Peripheral Road, which further connects you to Golf Course Extension, Sona Road, and it leads you to Faridabad also. Further, that's your Trumpet Junction, जहाँ एक elevation path रहेगा जो directly आपको airport Shiv Murti के सामने उतारेगा NH8 पे. So basically, guys, Waterfall Residency से airport आपका near future में exact 20 kilometers के around आ जाता है, जिसका मतलब है maximum to maximum आप 20 से 25 मिनट के अंदर एयरपोर्ट पहुँच जाएंगे, बिकॉज ये एलिवेटेड है एंड इस पर ट्रैफिक सिग्नल्स नहीं रहेंगे. क्लोवरलीफ जंक्शन गाइस वैसे ही रहेगा जिस तरीके से आपने एम्स हॉस्पिटल के आगे जो जंक्शन देखा है, ये उसी तरीके से जंक्शन बन के आएगा. इसका बेसिक पर्पस है ये CPR और SPR को आपस में कनेक्ट करता है. फर्दर जो भी येलो डॉटेड लाइन आप देख रहे हैं प्रोजेक्ट के आसपास इस एरिया में, ये सारा आपका मेट्रो कनेक्टिविटी है, विच इज़ योर प्रपोज मेट्रो कनेक्टिविटी. So you can see, if I say we are located at very prime location and we are banked on National Highway, which is CPR. Now that's a clubhouse model. As I said, major USP of our project is that we are giving you 36,000 square feet of world-class clubhouse exclusively for 433 apartments. Now friends, जिस तरीके से आप होटल्स में देखते हैं, ग्राउंड फ्लोर पे आपके एमिनिटीज रहते हैं एंड उसके बाद आपके होटल्स के रूम स्टार्ट होते हैं, सिमिलर कंसेप्ट इज अप्लाइड ओवर हियर बिकॉज दिस डिफाइंस लग्जरी. ग्राउंड लेवल पे आपके सारे एमिनिटीज रहेंगे, इसके ऊपर से आपके फ्लोर स्टार्ट होंगे, अपार्टमेंट स्टार्ट होंगे. ये आपका एंट्रेंस आ जाता है वेयर दिस इज क्लब एंट्रेंस, वेटिंग एरिया एंड रिसेप्शन, और आई कैन से फ्रंट ऑफिस. नाउ दैट्स योर कॉमन शेयरिंग लॉबी फॉर टावर ए एंड बी, जिसकी हाइट रहेगी 16 feet टॉल. इट्स अ डबल हाइटेड लॉबी जो आपका एग्जैक्ट रेप्लिका इस लॉबी का है. अपार्ट फ्रॉम दैट, दैट्स एरिया टू प्ले स्क्वॉश, थिएटर अलॉन्ग विद योर बार, स्पा, सैलून, सोना, जिमनेजियम फेसिंग टूवर्ड्स लश ग्रीन एंड पूल व्यू. दैट्स अ 4 passenger हाई स्पीड एलिवेटर्स, 2 shuttles, 1 service फॉर टावर बी. दीज आर योर 4 passenger हाई स्पीड एलिवेटर्स, 2 shuttles एंड 1 service फॉर टावर ए. दैट्स योर बिजनेस सेंटर. मूविंग फर्दर, दैट्स योर बैंक्वेट्स. That's a fine dining alfresco restaurant. It's an open dining restaurant and multi-cuisine along with bar. That's your Zen garden, which is specifically designed for your yoga and meditation. That's Star C's triple-heighted lobby, which is exact replica of our main entrance lobby. That's your dry garden. Area to play table tennis, light chess, card, billiards, snooker pool, carom. We have 4 high-speed elevators, 2 shuttle, 1 service for Star C. Indoor kids play area is right over here. That's your outdoor kids play area, library. That's your refreshment corner for evening snacks. That is your convenient shopping grocery store for daily needs and grocery items. So amenities you can see is at ground level. Apart from that, that's your pool. That's a half Olympic size pool for adults. That's your kids pool, open and closed cabanas, mini waterfall taki. Exits for your basements. That's a jogging track of somewhere around 1 kilometer. That's the last thing to watch, our history wall. You can say it's a mini museum from Sumitomo Zen Krishnas. Now Sumitomo, they established in 1600 and inke ancestors are monks the.
आफ्टर देन 1800 में कॉपर एंड माइनिंग में आए. दे नोन एज अ कॉपर किंग्स ऑफ जापान. देर इज़ नो मेटल विच इज़ अनटच्ड बाय सुमिटोमो. सुमिटोमो इज़ वन ऑफ द 500 फॉर्च्यून कंपनी ऑल्सो विद एनुअल रेवेन्यू ऑफ USD 49.1 बिलियन डॉलर. अपार्ट फ्रॉम दैट 1900 में ये लोग आपके रियल इस्टेट में एंटर हुए. अभी तक इन्होंने 300 से ज़्यादा प्रोजेक्ट डिलीवर किए हैं अक्रॉस द ग्लोब. जो बेस्ट प्रोजेक्ट इनका अभी तक करा है वो है आपका USA में टाउन लेक. फर्दर अगर हम कृष्णास की बात करें तो कृष्णास आपके 1993 में इस्टेब्लिश हुए थे एंड इनके चेयरमैन हैं अशोक कपूर जी. दे आर इंडियाज़ लार्जेस्ट ऑटोमोटिव कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर्स. राइट नाउ दे आर इनटू SKH ट्रैवल, SKH मेटल, मीडिया मैगजीन एंड लॉट मेनी अदर डिविजन्स. सो वी कैन से फोर जॉइंट्स आर वर्किंग टुगेदर. कृष्णास, सुमिटोमो, टाटा प्रोजेक्ट्स हु आर डूइंग कंस्ट्रक्शंस एंड निकिन सेकी फर्म हु आर डूइंग इंटीरियर्स एंड आर्किटेक्चर. So this is how our sales tour is, towards end. And I would like to say, please like kare, subscribe kare, share kijiye live site visit ko. And niche contact numbers de rakhe hain, aap unko zarur contact kijiye. Thank you so much and apne experience share kijiye. Aapko ye video kis tarike se laga. Thank you.